नमस्ते दोस्तों, अगर आप भी खर्राटे से परेशान हैं, रात को आपको खर्राटे आते हैं सोने के बाद, तो आपको क्या करना है, उज्जयी प्राणायाम बहुत आसान क्रिया है। इसे अगर करते हो तो आपको 2 बेनिफिट मिलेगा। एक तो खर्राटे में लाभ देगा, प्लस आपको अगर थायराइड है तो उसमें भी आपको बहुत लाभ पहुंचाएगा। तो आपको क्या करना है, अपनी गले को थोड़ा-सा टाइट करके ऊपर की तरफ आवाज़ निकालना है। ऐसा बचपन में हम आवाज़ ऐसे बच्चे ऐसे करते थे। इसी आवाज को आपको लंबा बोलना है। देखिए इस तरह से ऊपर की तरफ बोलना है, ऐसा नीचे की तरफ ऐसा नहीं। फिर सांस छोड़ दीजिए, आवाज ऊपर की तरफ लेना है। फिर जैसे आपकी कंप्लीट होता है, आप सांस छोड़ दीजिए। एक बार फिर से देखिए। इस क्रिया को आपको कम से कम 5 से 6 बार करना है। इसे रोज कीजिए, आपको थायराइड और खर्राटे में ज़रूर उसमें राहत मिलेगा। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। थैंक यू सो मच।